सूखी खांसी। अगर आपको एक्यूट ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक ब्रोंकाइटिस की वजह से खांसी की समस्या रहती है और आपकी यह समस्या सर्दी के मौसम में बढ़ जाती है, तो आप होम्योपैथी का एक मदर टिंचर जस्टिसिया क्यू यूज़ कर सकते हैं। जस्टिसिया क्यू की आपको 20 बूंदें दिन में 3 बार आधा कप पानी के साथ यूज़ करनी है। धन्यवाद। कोई भी होम्योपैथिक दवाई लेने से पहले आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।